Hello students, welcome to our channel Zenith Learning Classes. Today I am going to teach you all a new chapter from the book Flamingo. The chapter is My Mother at 66 by Kamala Das. Before we get to the paragraph, let's know a little bit about our poetess. Kamala Das was born on 31st March 1934. She died on May 31st, 2019. She wrote most of her work under the pen name Madhavi Kutti. She was basically from Kerala. She was a very famous writer. She won so many awards, including shortlisted for Nobel Prize in 1984. Some of the major works written down by her are Summer in Calcutta, The Descendants, The Old Playhouse, and her autobiography My Story. Now, let's understand the gist of the poem of My Mother at 66. What does this poem talks about? What is the summary of this poem? Basically, My Mother at 66 talks about the relationship between two people, that is, mother and daughter. This is one of the most pious relationship between two people without any selfish nature. Here, the poetess Kamala Das visited her family once, and then what happened is what it poem is all about. In this poem, Kamala Das shows her love and concern towards her mother who is getting older. इस poem में Kamala Das अपने माँ के प्रति अपना प्यार दर्शा रही हैं. जब अपनी माँ से मिलने कोचिन आती हैं तो वो देखती हैं कि उनकी माँ अब पहली जैसी नहीं रही. What does it mean by that? It means that her mother is getting older day by day. उनकी माँ अब धीरे धीरे बूढ़ी होती जा रही हैं. When she was leaving for the airport, her mother accompanied her too. जब Kamala Das अपनी माँ से अपने पिता से मिलने के बाद जब वो वापस अपने शहर जा रही थी तो उन्हें छोड़ने के लिए एयरपोर्ट तक उनकी माँ भी आती हैं. Now what happened in between here that when she again looks at her mother, she was so much in pain. Why? Because she cannot bear this scene. She cannot bear to see that her mother is now getting older, which is really a clear sign that now within few years her mother is not going to live forever. It is a clear sign, and that's why Kamala Das is sad. Raste mein Kamala Das अपनी माँ को दोबारा देखती हैं. अपनी माँ को देखने के बाद वो और ज़्यादा दुखी हो जाती हैं. क्यों? अपनी माँ को देखने के बाद उन्हें एक चीज़ रियलाइज़ होती है कि अब उनकी माँ पहले जैसी नहीं रही. अब उनकी माँ काफ़ी बूढ़ी हो चुकी है और अब उनके पास काफ़ी कम वक्त बचा है और एक दिन वो उन्हें छोड़ के चली भी जाएंगी. इस ख्याल से Kamala Das को काफ़ी तकलीफ़ पहुँचती है. And just to divert her mind, she starts looking outside the window. वो अपनी गाड़ी के खिड़की के बाहर देखना शुरू कर देती हैं. वो ये सच्चाई एक्सेप्ट नहीं करना चाहती हैं that within few years her mother is not going to live with her. ये सच्चाई से बिल्कुल भी मुखातिब नहीं होना चाहती हैं कि उनकी माँ उनके साथ कभी नहीं रहेंगी. कुछ साल में उनकी माँ शायद उन्हें छोड़ के चली जाएं. क्योंकि जिस उम्र के पड़ाव पे उनकी माँ पहुँच चुकी हैं उससे साफ झलक रहा है दैट नाउ शी हैज़ वेरी फ्यू ईयर्स लेफ्ट विद हर. नाउ एट द एंड ऑफ द पोएम, इवन दो द पोएटेस इज क्वाइट इन पेन, बट स्टिल शी वॉज ट्राइंग टू हाइड ऑल दोज पेन अवे. सो वैन शी रीच्ड एट द एयरपोर्ट, शी ट्राइज टू स्माइल एट हर मदर वन मोर टाइम. एयरपोर्ट पर पहुँचने के बाद Kamala Das अपनी माँ को अपनी तकलीफ़ नहीं दिखाना चाहती हैं, इसीलिए वो मुस्कुरा के अपनी माँ की तरफ देखती हैं और उन्हें अलविदा कहती हैं. शी सेड गुड बाय अम्मा, विल सी यू अगेन. वो अपनी माँ को अलविदा कहती हैं और ये कहती हैं कि मैं आपसे दोबारा मिलूँगी. दिस इज़ द वे टू शो द ऑप्टिमिस्टिक व्यू पॉइंट ऑफ Kamala Das हियर. इवन दो शी knows it very well that her mother is not going to live forever, but somehow she just wanted to divert this thought away for a while.
वो इस सच्चाई से बिल्कुल भी मुखातिब नहीं होना चाहती कि अब उनकी माँ के पास ज़्यादा वक्त नहीं बचा है। वो मुस्कुरा के अपनी माँ को अलविदा कहती हैं इस उम्मीद के साथ कि वो उन्हें दोबारा मिलेंगी। एंड दैट इज़ हाउ द पोएम एंड्स। आई होप सो यू अंडरस्टैंड द जिस्ट ऑफ दिस पोएम। नाउ लेट्स डिस्कस द सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोएम विच इज़ रियली इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड बिकॉज इट इज़ बेसिकली आस्क्ड इन एवरी बोर्ड एग्जामिनेशन। Now, what does this chapter talks about? Basically, there are 5 different central ideas which revolve around this poem. Basically, इसमें 5 ऐसे central ideas हैं जो इस poem के चारों तरफ घूमते हैं. सबसे पहला is aging, which is the universal truth of the nature. That means, if right now we all are youth, if we all are young, there will be a time that we are going to be, you know, going to be old. And then one day we're going to die as well. So basically this poem talks about the aging, that how her mother used to be young and now she's old. So this is basically the poem is talking about aging. Kis tarah se age sab cheezon ko badal ke rakh deta hai, kis tarah se age kis cheez ko reflect karta hai. That means if younghood, if young youth represent the energy, enthusiasm and joyful life, then aging is just the reference of death. That means we are getting closer and closer to our death. जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है उससे पता चलता है कि हम अपनी मौत के नज़दीक आते जा रहे हैं। इस पोएम में भी कमला दास अपनी माँ को देखती है तो उन्हें रियलाइज़ होता है कि अब उनकी माँ काफ़ी बूढ़ी हो चुकी हैं। अब वो यूथ, वो यंग, वो जो कह सकते हो आप जॉयफुल फेस है, वो अब नहीं रहा, अब वो बूढ़ी हो चुकी हैं। दूसरा है स्टेजेस ऑफ लाइफ, दैट इज यूथ वर्सेस ओल्ड एज। हम सब के लाइफ में कई स्टेजेस आते हैं, दैट इज़ वन इज़ द यूथ, देन अगेन वंस बेसिकली इन द बिगनिंग वी ऑल आर न्यू बॉर्न, वी ऑल आर इन्फेंट, देन सून वी ऑल केम टू द टीनेज ईयर, देन बिकम एडल्ट, देन एट द एंड ऑफ द डे बिकम ओल्ड एंड देन वी डाई। सो उसी तरीके से डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ की इसमें बात की गई कि किस तरह से, जब आप पोएम पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, आपको समझ में आएगा कि किस तरह से यूथ और ओल्ड एज के बीच में कंपैरिजन की गई है, किस तरह से यूथ क्या सिग्निफाई करता है और ओल्ड एज किस चीज़ को सिग्निफाई करता है। नेक्स्ट इज बॉन्ड ऑफ मदर एंड डॉटर। मदर डॉटर के बीच में किस तरह का प्यार है, दिस इज ऑल्सो द पोएम टॉक्स अबाउट। लाइफ एंड डेथ, इफ वी आर अलाइव राइट नाउ देन there is no reason to be get freaked out because of course we're gonna die one day. अगर अभी हम जिंदा हैं तो उसका मतलब ये नहीं कि हम हमेशा के लिए अमर रहेंगे। We're gonna die one day and we have to accept it whether we like this truth or not. हमें ये सच्चाई एक्सेप्ट करनी पड़ेगी भले हमें ये सच्चाई पसंद आए या ना आए। And the last but not the least is time. There's a very famous quote which says, time and tide wait for none. समय और वेग जो है वो किसी के लिए भी रुका नहीं है, और यही सबसे बड़ा सच है इन दिस पोएम एज वेल। द टाइम नेवर स्टॉप्स फॉर एनीवन। जिस तरह से अगर आप अभी यंग हो, कल को आप ओल्ड भी होगे। अगर आज हम सभी जिंदा हैं तो एक दिन हम सब इस दुनिया से चले भी जाएंगे। समय किसी के लिए रुका नहीं है। सो दीज आर द 5 सेंट्रल आइडियाज रिवॉल्व अराउंड दिस पोएम। नाउ विदाउट एनी फर्दर ड्यू लेट्स गेट टू द पैराग्राफ। Driving from my parents' home to Cochin last Friday morning, I saw my mother beside me, doors open-mouthed, her face ashen like that of a corpse, and realized with pain that she was as old as she looked, but soon put that thought away. Now, the poetess starts with the line, ड्राइविंग फ्रॉम माई पेरेंट्स होम टू कोचिंग। याद रहे इसे कोचिंग पढ़ते हैं आप, कोचिंग मत पढ़ना, अंत में इंग का साउंड नहीं लगाना, इट्स कोचिंग। ड्राइविंग फ्रॉम माई पेरेंट्स होम टू कोचिंग लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग आई सॉ माई मदर। हियर द पोएट इज सेइंग दैट वंस शी विजिटेड हर मदर एंड नाउ शी इज लीविंग द हाउस एंड शी इज लीविंग फॉर द एयरपोर्ट। एंड हियर वॉट हैपन दैट फ्राइडे मॉर्निंग शी इज लीविंग फॉर द एयरपोर्ट एंड शी लुकड एट हर मदर। उसके पेरेंट्स उसे एयरपोर्ट तक छोड़ने के लिए जा रहे हैं। लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग को जब आई थी वो,
तब उसके पेरेंट्स उसके साथ उसे एयरपोर्ट तक छोड़ने जा रहे हैं। इस दौरान द पोएटेस लुक्ड एट हर मदर। इस दौरान पोएटेस ने अपनी माँ को देखा जो उनके बगल में बैठी थी। बिसाइड मीन्स बगल में। डोज ओपन माउथेड, हर फेस एशन लाइक दैट ऑफ अ कॉर्प्स। पोएटेस यहाँ पे अपनी माँ को देखती है जो उनकी बगल में ही हल्की सी झपकी ली हुई थी और उनका मुंह खुला हुआ था। इफ़ यू हैव सीन द ओल्डर पीपल स्टूडेंट, यू विल नोटिस दैट मोस्ट ऑफ द टाइम द ओल्डर पीपल वेन एवर दे स्लीप विद एन ओपन माउथ। आप बूढ़े लोग को जब देखोगे तो वो मुंह खोल के कभी कभी सोते हैं, आपने कभी नोटिस किया होगा। पोएटेस भी अपनी माँ को देखती हैं कि अब उनकी माँ जो है वो झपकी लेके सो रही हैं, उनका मुंह खुला हुआ है। हर फेस एशन लाइक दैट, एशन लाइक कंपेरिजन हो रहा है किस तरह से। एशन का मतलब होता है राख, डोज का मतलब होता है हल्की झपकी लेना। यहाँ पे कह रहे हैं कि पोएटेस जब अपनी माँ को देखती है तो माँ का चेहरा उन्हें कैसा लगता है। एशन लाइक दैट ऑफ कॉर्प्स, कॉर्प्स मतलब होता है लाश। माँ का जो चेहरा है वो राख की तरह, एकदम लाश की तरह, एकदम हर फेस एशन। एशन यानी कि राख, यानी कोई भी एनर्जी नहीं बची है। जैसे आग जलती है तो उसमें आपको एनर्जी दिखती है, बट जब वो आग बुझ जाती है तो कोई भी उसमें स्पार्क नहीं दिखता है, वो बुझ जाता है, यानी कि वो चांद ख़त्म हो जाता है। इसलिए फेस को एशन कहा गया है। वो चांद, वो स्पार्क जो है वो ख़त्म हो चुका है। एंड इट इज़ कम्पेयर्ड विद द कॉर्प्स, एक लाश से कंपेयर किया जा रहा है। यानी कि उनकी माँ का जो चेहरा है, जो यूथफुल चेहरा है, वो एक अब लाश बन के रह गया है। दैट मीन्स शी लॉस्ट हर ब्यूटी। वाई? बिकॉज शी इज़ गेटिंग ओल्डर नाउ। वो बूढ़ी हो रही हैं तो उनके अंदर का जो यूथफुल नेचर था वो अब धीरे धीरे खोता जा रहा है। एंड रियलाइज्ड विथ पेन, हु रियलाइज्ड हियर? द पोएटेस रियलाइज्ड हियर विथ पेन। यहाँ पे पोएटेस को एक चीज़ महसूस होती है, वो बहुत तकलीफ़ के साथ वो इस चीज़ को महसूस करती हैं। वॉट? दैट शी वॉज एज ओल्ड एज शी लुक्ड। शी हियर रेफर्स टू द पोएटेस मदर। शी यहाँ पे पोएटेस के मदर के लिए रेफर्स किया जा रहा है। जब पोएटेस अपनी माँ को देखती है और देखती है कि उनकी माँ के चेहरे पे अब वो स्पार्क, वो चार्म, वो ब्यूटी नहीं रहा, वो एकदम चेहरा जो है वो बिना किसी एनर्जी, यूथ और ब्यूटी के रह गया है। दैट मीन्स खूबसूरती का मतलब ये नहीं दैट यू हैव टू यूज़ द फेयर स्किन। ब्यूटी का मतलब दैट मीन्स जिस स्किन आपकी यूथ से न रही, यानी जो बूढ़ी हो चुकी है, फुल ऑफ रिंकल्स, दैट इज़ वॉट द ब्यूटी इज ऑल अबाउट। तो यहाँ पर तो ब्यूटी है वो रही नहीं, वो यूथ जो स्पार्क था वो अब रहा नहीं। ये देखिए पोएटेस का दिल काफ़ी तकलीफ से भर उठता है। बिकॉज शी रियलाइज्ड, उन्हें क्या रियलाइज़ होता है? दैट शी वॉज एज ओल्ड एज शी लुक्ड, यानी उनकी माँ जैसी हैं वो अब वैसी दिखने लगी, यानी वो बूढ़ी हो रही हैं। ये जो असर है उम्र का वो उनके चेहरे पे दिख रहा है। बट सून पुट दैट थॉट अवे। ये पेन क्यों कहा पोएटेस ने? बिकॉज नाउ शी नोज वन थिंग वेरी क्लियरली दैट एज नाउ हर मदर इज़ गेटिंग ओल्डर, शी इज़ गेटिंग क्लोजर टू डेथ। यानी कि अब उनकी माँ जैसे जैसे बूढ़ी हो रही हैं वैसे वैसे उनके पास काफ़ी कम वक्त बचा है। इस ख्याल को दूर करके पोएटेस क्या करती है? पुट दैट थाट अवे, इस सोच को वो अपने दिमाग से बाहर करने के लिए, एंड लुक डॉट एट यंग ट्री स्प्रिंटिंग। इस सोच को बाहर करने के लिए अपने दिमाग से वो कार के खिड़की के जरिए बाहर देखने लगती हैं। वो क्या देखती हैं? लुक डॉट एट यंग ट्री स्प्रिंटिंग। स्प्रिंटिंग मतलब होता है दौड़ना। जब आप गाड़ी में, ट्रेन में, बस में सफ़र करते हो तो आप देखते हो जब गाड़ी तेज़ी चलती है तो लगता है दैट द ट्रीज़ आर ऑल्सो चेजिंग अस, राइट? इट डजेंट हैपन लाइक दैट, बट या द थिंग इज़ दैट इट सीम्स लाइक दे आर चेजिंग अस फ्रॉम बिहाइंड। ऐसा लगता है कि जैसे पेड़ भी या बाकी चीज़ें भी जो हमारे साथ दौड़ती हुआ रही हैं, बट इट इज़ क्वाइट इम्पॉसिबल हियर, राइट? हियर द पोएटेस इज़ लुकिंग आउटसाइड फ्रॉम द कार, एंड हियर शी इज़ नोटिसिंग द यंग ट्री स्प्रिंटिंग। यंग ट्री स्प्रिंटिंग का मतलब यहाँ पर कह रहा है, क्यों यंग ट्रीज़ कह रहा है? यहाँ पर यंग ट्रीज़ का मतलब है द ट्रीज़ आर ग्रीन, द ट्रीज़ आर फुल ऑफ एनर्जी, फुल ऑफ यूथ, फुल ऑफ चार्म, फुल ऑफ स्पार्क। कंपेरिजन यहाँ पर देखो कि गाड़ी के अंदर जो पर्सन बैठा है पोएटेस के बगल में, शी लॉस्ट हर चार्म, लॉस्ट हर ब्यूटी, लॉस्ट हर एनर्जी, लॉस्ट हर यूथ।
बट आउटसाइड द विंडो आप देखो कि जो ट्रीज हैं वो यूथ से, चार्म से, स्पार्क से भरे हुए हैं एंड दे आर वॉकिंग. आप बूढ़े लोग को सैन बोर्ड की तरह नहीं कहोगे कि दौड़ने के लिए, बट या ऑफ कोर्स इफ यू आर राइट नाउ यू आर यंग गाइस देन यू कैन ईजली रन अवे, राइट? आप आसानी से दौड़ सकते हो, बट इफ़ यू आस्क योर ग्रैंड फादर, ग्रैंड मदर टू रन विद यू, इट वुड बी इम्पॉसिबल फॉर देम बिकॉज दे डोंट हैव सच एनर्जी विद देम नाउ. उसी तरह से यहाँ पे देखो कि जो यंग है उसके में फुल ऑफ एनर्जी है, जो ट्रीज हैं, ग्रीन ट्रीज हैं, फुल ऑफ एनर्जी के साथ हैं, जो गाड़ी के साथ ही साथ भाग रहे हैं. ऑल्दो दे आर नॉट रनिंग, इट जस्ट सिग्निफाइज हियर दैट द ट्रीज आर फुल ऑफ यूथनेस, फुल ऑफ यूथफुल नेचर, दे आर फुल ऑफ एनर्जी. द मैरी चिल्ड्रन, MERRY, मैरी का मतलब होता है हैप्पी. द हैप्पी चिल्ड्रन स्पिलिंग आउट ऑफ देयर होम्स, जो हैप्पी चिल्ड्रंस हैं, जो बहुत ज़्यादा खुश बच्चे हैं, वो घरों से निकलते हुए आ रहे हैं, दौड़ते हुए आ रहे हैं. यानी यहाँ पे दो चीज़ें कंपेयर की गई हैं जो कि काफ़ी अपोजिट हैं पोर्टिस की माँ से. पोर्टिस की माँ एक तरफ ओल्ड को रिप्रेजेंट करती हैं, वहीं यूथ को रिप्रेजेंट क्या करता है? यंग ट्रीज एंड चिल्ड्रन, बिकॉज दे आर जस्ट गेटिंग स्टार्टेड राइट नाउ, दे स्टिल हैव लॉट टू डू इन देयर लाइफ एंड दे आर फुल ऑफ एनर्जी, फुल ऑफ यूथ, फुल ऑफ एंथुजियाज्म. बट एक तरफ अगर पोएटिस की माँ की बात करें तो सब कुछ अब उनका धीरे धीरे जो एनर्जी है, चार्म है, वो अब सब खोता हुआ नजर आ रहा है. बट आफ्टर द एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक, स्टैंडिंग अ फ्यू यार्ड्स, नाउ खिड़की के बाहर देखने के बाद देखते देखते रास्ता बीत जाता है और पोएटिस एयरपोर्ट पर पहुँचती है. एयरपोर्ट में सिक्योरिटी चेकिंग होने के बाद कुछ दूर अपने माता पिता से बिछड़ने के बाद वो पीछे मुड़कर देखती हैं. स्टैंडिंग अ फ्यू यार्ड्स अवे आई लुक्ड अगेन एट हर वैन, पेल एज अ लेट विंटर्स मून. जब अपनी माँ से थोड़ी दूर बिछड़ती हैं तो वो एक बार फिर अपनी माँ को देखती हैं. आई रेफर्स टू पोएटिस, हर रेफर्स टू पोएटिस मदर. यहाँ पे क्या होता है, जब अपनी माँ से दूर होती हैं तो एक बार फिर वो अपनी माँ को देखती हैं. जब सिक्योरिटी चेकिंग होती है एयरपोर्ट पे और वो अपनी माँ से सेपरेट होती हैं तो थोड़ी देर दूर जाने के बाद वो एक बार फिर अपनी माँ को देखती हैं. लुकिंग एट हर वैन पेल एज अ लेट विंटर्स मून, अपनी माँ के उस भावहीन कलरलेस वैन, WAN, वैन का मतलब होता है कलरलेस, फीकापन. पेल मतलब पीला पड़ना, जब चेहरे पर कोई रोशनी नहीं रहती, चमक नहीं रहती है तो वैन और पेल उसको बोलेंगे. कंपेयर उस माँ के फेस को किससे किया जा रहा है? एज अ लेट विंटर्स मून. व्हाई? बिकॉज ड्यूरिंग विंटर स्टूडेंट यू विल नोटिस कि ठंड के समय जो चांद होता है ठंड के मौसम में, काफ़ी कमज़ोर उसकी रोशनी रहती है. आप नोटिस करना, वंस द विंटर विल अराइव, तो आप देखोगे कि ठंड में अक्सर जो मून की लाइट होती है वो काफ़ी वीक रहती है. तो इसलिए यहाँ पे भी देखो कंपेयर किया जा रहा है पोर्टिस की माँ से, विंटर्स मून जो कहा जा रहा है पोर्टिस की माँ के एज से उसको यू नो कंपेयर किया जा रहा है, तुलना की जा रही है. एंड फेल दैट ओल्ड फैमिलियर एक, ACHE, एक मतलब दर्द, फैमिलियर मतलब जाना पहचाना. एंड फेल दैट ओल्ड फैमिलियर एक, माई चाइल्डहुड्स फियर, बट ऑल आई सेड वॉज सी यू अम्मा. नाउ Here what happened, when she looks at her mother, she realized that now her mother is getting older. And after this realization, her heart was sunken. ये realization के बाद जो पोएटिस का जो heart है वो काफ़ी तकलीफ़ों से भर उठता है. And now there is a childhood fear. अब एक जाना पहचाना दर्द, एक पुराना जाना पहचाना दर्द, what was that old familiar ache? That means she knows it very well that now her mother has very few years left with her. Not even years, maybe months. अब उसकी माँ के पास काफ़ी कम समय बचा है. That's why, and the poetess knows it really well. That's why she is saying old familiar ache. इसलिए उसने कहा कि पुराना जाना पहचाना दर्द, क्योंकि वो जानती कि एक दिन माँ उसे छोड़ के जाएगी. वो उसे accept नहीं करना चाहती थी, but माँ को देख के उसे realize होता है. Further, she says, my childhood's fear. What was the childhood fears of the poetess? Poetess ka bachpan ka kya dar tha? That one day her mother will leave her forever.
चाइल्डहुड फियर जो पोएटिस का था कि उसकी माँ उसको एक दिन छोड़ के चली जाएंगी, दैट वॉज द चाइल्डहुड फियर एंड नाउ इट इज़ टेरिफाइंग द पोएटिस। और अब वही चाइल्डहुड फियर पोएटिस को डरा रहा है। बट ऑल आई सेड वॉज सी यू अम्मा, बट हियर द पोएटिस रिमूव ऑल द नेगेटिव थाट्स, ऑल द ट्रूथ इन अ यू नो इन अ साइट एंड शी सेड सी यू अम्मा। ये सारे के सारे थॉट्स जो उसके दिमाग में आते हैं, जो दर्द, जो जाना पहचाना दर्द है, जो डर है उसके दिमाग में जो आता है, उसको वो दूर करती है और अपनी माँ को बोलती है सी यू सून अम्मा, इवन दो शी नोज इट रियली वेल दैट इट वुड बी इम्पॉसिबल, क्योंकि माँ को देख के लगता नहीं कि दैट शी गोना सर्वाइव नाउ। तो इसीलिए वो अपनी माँ को फिर भी ये सब जानने के बावजूद शी अवॉइड्स इट, शी इज़ नॉट एक्सेप्टिंग द ट्रूथ एंड विद द ऑप्टिमिस्टिक लुक She just said that I will see you soon, Amma. माँ मैं आपको फिर मिलूंगी, फिर आपसे मुलाकात होगी। This shows the optimistic view. Now she is escaping away from the reality. वो reality से escape कर रही है, poetess यहाँ से भाग रही है। And now she just want to be optimistic here. वो बस यहाँ पे positive होना चाहती है, ये कह के कि उम्मीद है माँ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। ये कह के वो खुद को एक उम्मीद दे रही है कि वो अपनी माँ से दोबारा मिलेगी। शी इज़ गिविंग हर सेल्फ अ होप दैट शी इज़ गोना सी हर मदर अगेन। ऑल आई डिड वॉज स्माइल एंड स्माइल एंड स्माइल। और यहाँ पे पोएट सिर्फ मुस्कुराती है, जस्ट टू हाइड अवे ऑल हर टीयर्स, ऑल हर पेन। शी वॉज जस्ट स्माइलिंग बिकॉज शी जस्ट यू नो नॉट गोना शो हर टीयर्स इन फ्रंट ऑफ अ मदर। शी वॉज इन पेन, she knows it really well that it would be impossible now just to see her mother, but still she just want to be hopeful that she will see her mother once again. वो यहाँ पे उम्मीद से भरना चाहती, वो अपनी आप को एक उम्मीद देती है कि वो अपनी माँ को दोबारा मिलेगी। अपने दर्द तकलीफ को दूर करके वो चेहरे पे मुस्कान के साथ अपनी माँ से अलग होती है। And that's how the students the poem is finished. Now let's move on to the word meaning. बिसाइड मीन्स होता है नेक्स्ट टू, बगल में। डोज का मतलब होता है हल्की झपकी लेना। एशेस का मतलब होता है कोई भी राख, जब काफ़ी आग जो है राख में बदल जाए, दैट इज़ द मीनिंग ऑफ एश। कॉप्स का मतलब होता है लाश। स्प्रिंटिंग का मतलब होता है तेज़ दौड़ना। मैरी का मतलब होता है हैप्पी। स्पेलिंग का मतलब होता है बाहर निकलना या गिराव। यहाँ पर मतलब होगा बाहर निकलना। इंग्लिश में यहाँ पे मीनिंग इसकी होगी लेट आउट। यार्ड का मतलब होता है अहाता, जिसको बोलते हो गार्डन बोल दो, फील्ड बोल दो। पेल का मतलब होता है बिना किसी रंग के, कलरलेस, पीला, फीका जिसको बोलते हो। वैन का मतलब भी वही होगा। फैमिलियर मतलब होता है जाना पहचाना, एक्वेंटेड। एक मीन्स होता है पेन, दर्द। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द लिटरेरी एंड पोएटिक डिवाइस ऑफ दिस पोएम स्टूडेंट। नाउ स्टूडेंट्स, अगर हम बात करते हैं राइमिंग स्कीम की, सो देर इज़ नो राइमिंग स्कीम इन दिस पोएम। वाई? बिकॉज देर इज़ नो राइमिंग हियर। कोई भी तुकबंदी नहीं है, जैसे फाउंड, हाउंड, ग्राउंड, ये क्या है? ये तुकबंदी है, बट इस पोएम में कोई भी तुकबंदी नहीं है। इट इज़ रिटन ऑन फ्री वर्स, बिना किसी राइमिंग स्कीम के जब पोएम लिखी जाए उसे हम बोलते हैं बिना किसी राइम के, तब उस पोएम को हम फ्री वर्स बोलते हैं। सो दिस पोएम इज़ रिटन डाउन इन फ्री वर्स। अब हम लोग देख लेते हैं कौन कौन से फिगर ऑफ स्पीच यहाँ पे यूज़ किए गए हैं। सिमले, सबसे पहले आप देखोगे स्टूडेंट्स कि यहाँ पे पोएटिस की माँ के चेहरे को, फेस को दो चीज़ों से कंपेयर किया गया है। एक तो कॉर्प से, दूसरा विंटर्स मून। दैट्स वाई इट सेज सिमले, क्योंकि लाइक और एज लगा के कंपेयर किया गया है। जब लाइक और एज लगाया जाए दैट मीन्स सिमले। परसोनिफिकेशन, ट्रीज स्प्रिंटिंग। परसोनिफिकेशन मतलब कि जब हम किसी नॉन लिविंग थिंग, हालांकि ट्रीज हमारे लिविंग ही हैं, बट स्टिल दे कैन नॉट वॉक एंड मूव लाइक ह्यूमंस, दैट्स वाई दे आर नॉन लिविंग। तो जब कोई भी नॉन लिविंग थिंग्स, इनएनिमेट चीज़ें जब इंसानों की तरह यू नो वर्क करते हैं, रिप्रेजेंट किया जाता है उन्हें, तो परसोनिफिकेशन का इस्तेमाल होता है। ट्री स्प्रिंटिंग जो है वो पर्सोनिफिकेशन है, क्योंकि पेड़ कभी भी दौड़ नहीं सकते हैं। रेपिटेशन, जब वर्ड्स रिपीट होते हैं स्टूडेंट, वर्ड्स, तब हम रेपिटेशन का इस्तेमाल करते हैं। हियर एट द एंड ऑफ द लाइन ऑफ दिस पोएम यू विल सी दैट स्माइल स्माइल एंड स्माइल, यहाँ पे स्माइल जो है वर्ड जो है तीन बार रिपीट हुआ है, दैट्स वाई यहाँ पे रेपिटेशन का इस्तेमाल किया गया।
मेटाफर, हम जब कंपेयर करते हैं बिना लाइक और एज लगाए, बच्चे जो हैं वो गिरते हुए बाहर निकल रहे, जैसे बाहर निकल रहे हैं। तो यहाँ पे कंपेयर किया गया था विदाउट यूजिंग लाइक। सिंबल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। ग्रीन ट्रीज और चिल्ड्रन किस चीज़ को स्टैंड करते हैं? यूथ को। यहाँ पे यूथ को, एनर्जी को, चार्म को, स्पार्क को। और सिंबल्स जो है मदर के फेस का, वो किस चीज़ को स्टैंड करता है? लॉस्ट यूथ, ओल्ड एज। जो मदर का चेहरा है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? लॉस्ट यूथ और ओल्ड एज को रिप्रेजेंट करता है। आई होप सो आपको लिटरेरी और पोएटिक डिवाइस समझ में आया हो। नाउ वी आर एट द एंड ऑफ आवर स्लाइड्स हियर, सो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं। व्हाट डज द पोएटिस नोटिस अबाउट हर मदर? पोएटिस अपनी माँ के बारे में क्या नोटिस करती हैं? वी ऑलरेडी नो द आंसर। व्हाई डिड शी कंपेयर हर मदर्स फेस विद वर्ड्स लाइक एशन, कॉप्स एंड विंटर्स मून? पोएटिस अपनी माँ के चेहरे को इन सारे चीज़ों से कंपेयर क्यों कर रही हैं? वाई, क्यों नहीं उन्होंने ट्रीज से, मैरी चिल्ड्रन से कंपेयर किया? वाई डज शी कंपेयर विद ऑल दीज थिंग्स? यू हैव टू राइट डाउन द रीजन्स। वाई डिड शी स्टार्ट लुकिंग आउटसाइड द विंडो? पोएटिस जो है फिर खिड़की के बाहर क्यों देखने लगती है? वाई, वट हैपन? वट डज शी नोटिस आउटसाइड हर कार्स विंडो? जब अपना ध्यान हटाने के लिए, टू डाइवर्ट हर माइंड, शी स्टार्ट्स लुकिंग एट द विंडो, तो क्या नोटिस करती हैं? हाउ वॉज इट डिफरेंट फ्रॉम हर मदर? बाहर की चीज़ें अंदर जो उसकी माँ उसके बगल बैठी थी उससे कितनी डिफरेंट थी? वाई डज द पोएटिस स्माइल एट द एंड ऑफ द पोएम? पोएटिस पोएम के अंत में क्यों मुस्कुराती हैं? वट वॉज द थिंग पोएटिस वॉन्टेड टू अवॉइड? वो क्या चीज़ थी जो पोएट अवॉइड करती हैं? दैट्स वाई शी वॉज जस्ट सेड दैट सी यू सून अम्मा। क्या वो चीज़ है जो अवॉइड करती है पोएटिस, जिसे एक्सेप्ट नहीं करना चाहती है? वाई डिड द पोएटिस से सी यू अम्मा? पोएटिस अम्मा अपनी माँ को, यानी अम्मा को क्यों कहती है सी यू अम्मा? वॉट डज इट शो अबाउट द पोएटिस? सी यू अम्मा कह के हम पोएटिस के बारे में क्या जानते हैं? ये कह के पोएटिस के बारे में हम क्या जानते हैं? क्या शो करता है ये पोएटिस की किस मेंटालिटी, किस परस्पेक्टिव को शो करता है यहाँ पे? कंपेयर एंड कंट्रास्ट द सिम्बल्स यूज इन द पोएम विद द पोएटिस मदर? आपको जो पोएम में सिम्बल्स यूज किए गए हैं, आपको उसको कंपेयर और उसका कंट्रास्ट करना है। जो जो भी यूज़ किया गया है पोएटिस की मदर के साथ, आप उसको कंपेयर कंट्रास्ट करो, जो भी सिम्बल्स इस पोएम में यूज़ हुए हैं। आई होप सो स्टूडेंट्स यू हैव अंडरस्टूड द पोएम। इफ़ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन आस्क मी इन द कमेंट सेक्शन। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ गिव अ थम्स अप। इफ यू वॉन्ट टू बी रेगुलर प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल। टिल देन थैंक यू सो मच गाइज एंड हैव अ नाइस डे टू यू ऑल।